हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज मैंने बनाया है चाउमीन। तो किस किस को चाउमीन पसंद है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और बहुत ही सिंपल सा बनाया है, बहुत ही यम्मी था, टेस्टी था। तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट्स करें और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, शेयर करें। थैंक यू सो मच।